आज का जो टॉपिक है वो है स्नोरिंग। लोग सोते टाइम पे अपना मुंह खोल लेते हैं, मुंह खोल के सोते हैं या फिर बुरी तरह स्नोर करते हैं, बुरी तरह बहुत तेज खर्राटे लेते हैं। तो इससे बचने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। डेली रेगुलर बेसिस पे एकदम शंख लेना है और उसको पूरी ताकत के साथ 3 बार बजाना है। डेली 3 बार बजाने से 3 बार बजाइए, उसके बाद आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आप आराम से शांति से सो सकते हैं एंड आपका मुंह भी नहीं खुलेगा।